बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं हूं डॉक्टर उज़्मा सैफ। आज एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। तो कैसे हैं वीवर्स? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो हम सबको खैर आफियत से रखे, आमीन। वीवर्स, हमारी वीडियो को देखने से पहले हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस करना मत भूलें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। इसके अलावा व्यूवर्स, अब आप हमें ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज और लिंक्डइन पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए व्यूवर्स, वीडियो शुरू करते हैं। आज हम आपको बहुत ही कॉमन डिजीज़ के बारे में बताएंगे, यानी कि आज हम आपको कफ यानी कि खांसी के बारे में बताएंगे और इसका ट्रीटमेंट भी बताएंगे। तो चलिए व्यूवर्स, देखते हैं कि होम्योपैथी में इसका ट्रीटमेंट कौन सा है। व्यूवर्स, खांसी बजाते खुद कोई मर्ज़ नहीं बल्कि किसी दूसरे आर्जे की निशानदेही होती है। बाज़ औक़ात इस कदर शदीद होती है कि इसका इलाज ज़रूरी हो जाता है। खांसने का अमल दरअसल मजबूरन ज़ोर से सांस बाहर निकालने का अमल होता है, जो हवा की नालियों में खराश पैदा होने, गर्दो गुबार सांस के अंदर जाने और पेट में खराबी वगैरह के नतीजे में हो सकता है। हकीकतन खांसी सांस की नाली की झिल्लियों की सोजश या इनमें इज्तिमाई खून के अर्जा की इतला का वाहिद और पहला इजहार होता है। इसलिए इसका इलाज भी यानी बीमारी का असल वाला होना चाहिए। वीवर्स, होम्योपैथी में इसका ज़बरदस्त इलाज मौजूद है। तो चलिए देखते हैं कि होम्योपैथी में इसका कौन सा इलाज है। वीवर्स, खांसी के साथ अगर नज़ला ज़ुकाम हो तो जस्टिशिया 30 और नेट्रम्योर 6x बारी बारी दें, और अगर नाक बंद हो तो नक्सवामी का 6x मुजरब दवा है। वीवर्स, खुश्क खांसी में र्यूमैक्स 3x, स्पोंजिया 3x और हायोसाइमस 3x का मरकब बना लें और 5 ड्रॉप सुबह दोपहर शाम थोड़े से पानी में मिलाकर इस्तेमाल करें। और अगर खांसी तर हो तो एंटम टार्ट 30 भरोसे की दुआ है। अल्लाह पाक शफा याबी से ज़रूर हम किनार करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो हम सबको तमाम किस्म की तकलीफ़ात और बीमारियों से महफूज रखे, आमीन। दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह वारिस।